الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وأهل بيته أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتوله منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين وإن الله تعالى عز وجل قال في شان حبيبه مخبرا وآميرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد المصطفى بديع الطاعة وبحر الوفاء بديع الجمال وبحر الشفاء سيدنا أبي الزهراء وآله وبارك وسلم مطمئن मेरे साथियों दोस्तों बुजुर्गों प्यारे प्यारे बच्चों प्यारे भाइयों अजी बेटियों बहनों अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह अल्लाह रब्बुल आलमीन आप लोगों को अपनी दुआओं में रखे और आपका बेशुमार करम उसने हमें तौफीक अता फरमाई कि आज हम फिर से जमा हो मेरे साथियों सिलसिले कलम जारी था कभी बुखारी शरीफ में तो कभी पुराने बात हुई आज फिर हम सूरह मायदा की आयत नंबर 51 से अपने बयान को शुरू करते हैं इसमें बहुत सारे उमूर ऐसे हैं जो इंतहाई पेचीदा है उन्हें इंशाअल्लाह अज़ीज़ मुर्शिद करीबी निगाह करम से इतना पेश कर सकूंगा हाजिर हूं अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझा कहने हम सबको हक सुनने और सबको हक पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए ये वो जुमला है जो बड़े अरसे के बाद मैंने बोला तो हमारे शेख हमारे मुर्शिद ग्रामीण गजानी असर इंदा तकनीक के शुरू में ही फरमाया करते थे अक्सर इंदा मेरे साथियों आप लोगों को जमा करने के लिए एक और तदबीर भी करनी पड़ रही है अगले जुम्मत में हमारा फिर इंशाअल्लाह मेराज है मेराज के अभियान आपको सुनेंगे इंशाअल्लाह क्या ख्याल है उसके बाद फिर आपको काबू करने का तरीका मुझे आ तरीका ये है कि हम फिर हजरत अली पर बोलेंगे और हर दर्स में हजरत अली के मुख्तलिफ पहलुओं के ऊपर इंशाल्लाह रोशनी डाली जाए फिर देखता हूं कौन सुनने के लिए नहीं आता प्यारे भाइयों कोई ये तो कह नहीं सकता कि अली के तमाम पहलुओं को हम इहाता कर लेंगे ये तो किसी की भूल है जो जुमला बोलेंगे बहरहाल बात पहलुओं पर रोशनी जरूर डाली जा सकती है
رب العالمين شاسم الله أيها الذين آمنوا وإيمان والو لا تتخذ اليهود والنصارى أولياء أيمان والو نا بناو تم يهود والنصارى کو دوست ایمان والو یہود نصارا کو دوست نہیں بنا بعد میں اور یوں بعد کہ وہ ایک دوسرے کے دوست تھے اب یہ رب العالمین نے کلام میں فرمایا ایمان والوں سے فرمایا کہ یہود نصارا کو دوست ماننے کی ضرورت نہیں ہے یہ آپس میں ان کی دوستیاں چلیں گی تمہارے ساتھ دوستی نہیں رکھ سکیں گے یہاں پر رب العالمین نے در حقیقت جو منافقین جو کہ یہود و نصارا کے قریب رہ کر اسلام دشمنی کیا کرتے تھے ان پر بھی رب العالمین نے ایک تعریف فرمائی ایمان والوں سے خطاب کیا گیا اور منافقین بھی کلمہ تو پڑھتے تھے اے منافقوں تم یہود و نصارا کو دوست بناو گے یہ ایک دوسرے کے دوست تھے اور اس لیے وہ لوگ جنہوں نے کلمہ پڑھ کے یہود و نصارا کا ساتھ دیا وہ ہمیشہ ڈرتے رہے کہ کہیں یہ ہم سے کوئی کسی بات پر ناراض نہ ہو جائے اور اس بات کا ذکر قرآن پاک میں کئی مقامات پر آیا اور میں بھی یہ دیکھ ہی رہا تھا کہ شاید کہ یہاں پر وہی مقام آ جائیں بہرحال رب العالمین نے یہ بات ارشاد فرمائی کہ وہ ڈرتے رہتے ہیں کوئی ایسی ایسی بات ہو گئی خواہ مخواہ وہ ہم سے بگڑ گئے تو ہمارا کیا بنے گا تو وہ تمہارے تو ہے نہیں جب وہ تمہارے نہیں ہیں اور تم ان کے ہو جاتے ہو تو پھر کیا ہوگا ہوگا یہ کہ وہ تو تمہارے نہیں ہیں جب بھی ان کو نفع پہنچے گا تمہیں اپنے نفع میں شامل نہیں کریں گے اور جب تمہیں کوئی نقصان پہنچے گا ایسی صورت میں تمہارے نقصان میں بھی شامل نہیں ہوں گے تم تو کٹپتلی بنے ہوئے ہو کہ وہ لوگ جو کہ مسلمانوں کے ساتھ دشمنی کریں کلمہ پڑھ کر اور یہود و نصارا کا بھی ساتھ دیں تو نہ ادھر کے رہو گے نہ ادھر کے رہو گے نہ خدا ہی ملا نہ مثال السلام کچھ تمہارے ہاتھ میں نہ آئے گا ومن يتولهم منكم اگر تم میں سے کسی نے انہیں دوست بنایا فإنه منهم تو یہ ذہن میں رکھو کہ وہ انہیں میں شمار ہوگا ان اللہ لا يهدي القوم الظالمين اللہ بے شک اللہ ہدایت نہیں فرماتا ہے ظالم قوم کو فترى الذين في قلوبهم مرض اہمیں آپ دیکھتے ہیں ان لوگوں کو جن کے دلوں میں مرض ہے منافق کا مرض ہے یسارعون فیہم کہ وہ دوڑتے ہیں یہود و نصارا کی طرف ان کی طرف نکلتے ہیں یقولون کہتے ہیں نخشا ان تصیبنا دائرہ کہتے ہیں ہمیں خوف ہے کہ ہم پر کوئی گردش نہ آ جائے اگر ہم نے ان کی وہ مخالفت کی کہیں ہم پر کوئی گردش نہ آ جائے یا یہ ہے کہ اگر ہم پر کوئی گردش آ گئی تو یہ ہے ہمیں بچانے والے دونوں مفہوم لیے جا سکتے ہیں اسے فعسى الله ان یأتی بالفتح تو دور نہیں کہ اللہ فتح لے کر آئے اور امر من عندی یا اپنی طرف سے کوئی ایسا فتح نصر کامیابی اور کامرانی کا کوئی نشان لے کر آئے فَيُسْبِحُ عَلَى مَا أَصَرُوا فِي أَنفُسِهِمْ تو اپنے دلوں میں چھپائی ہوئی بات یعنی نفاق پر وہ لوگ پچھتاتے رہیں گے اور نادم ہوتے رہیں گے لیکن اس تک ان کو اس سے کچھ فائدہ نہ ہوگا یہاں پر تو مختصر انداز میں گفتگو یہ ہے کہ یہود و نصارا نے تمہیں اپنا ساتھ لینے کی کوشش کی اور تم ان کے ساتھ کھڑے ہوئے بعد اولیاء بعد ان منافقین پر بھی تعریف ہے یہ کہا جا رہا ہے کہ تم یہود و نصارا کے ساتھ ملو گے تو پھر بھی وہ تمہارے نہ ہوں گے بلکہ تم یہود و نصارا کیونکہ تم یہودی و نصارا نصرانی نہیں ہو وہ تمہارے نہیں ہوں گے
صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. अल्लाह के रब्बुल अज़ीम पकड़ो की बात बनेगी, वरना तुम अगर ये कोशिश करते रहोगे कि तुम इस तरह उनको हथियार लोगे तो ये मुमकिन नहीं है। वो मैं ये तवल्ला हूं इनको फिर न हूं तो इसमें भी मुनाफिकों को पैगाम दिया गया है कि यहूद नसारा को अपना दोस्त ना बनाओ, और अगर तुम्हें बनाया तो अपने ईमान की खैर मनाओ, कि वो मुसलमान तो है नहीं जो कि तुम्हारा साथ देंगे। तो इसलिए तुम्हें ये चाहिए कि तुम उनके साथ ना खड़े हो। मुसलमानों को जहां एक पैगाम दिया गया उसके जिम में मुनाफिकों को पैगाम दिया गया है, लेकिन फिर मुनाफिकों की हरकतों को पेश किया गया और बताया गया कि वो लोग जो हैं वो अपने जिम के अंदर एक जो खोट रखते हैं, जब मौका मिलता है यहूद नसारा की दौड़ नहीं करते हैं और कहते हैं हमें कोई गर्दिश ना आ जाए, हम तो इस जिम की पर हमें आते हैं, और रब्बुल आलमीन जब कोई फतह या कोई फतह जैसी कोई चीज इस चीज को निशान और निशानी और जाहिर करता है तो अपने दिल में पछताते रहते हैं, कुछ भी नहीं होता। ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم رب العالمين نے فرمایا کہ اس ایمان والے کہیں گے یعنی قیامت کے دن، قیامت کے دن وہ لوگ جو ایمان لے کر آئے وہ کہیں گے أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم، کیا یہی ہیں وہ لوگ جنہوں نے بڑی زورم شور سے بڑی پکی قسمیں کھائی تھی، انہم لمعاکم کہ ہم تو یقیناً تمہارے ساتھ ہیں، ईमान वालों के साथ होने की बड़ी कसमें खाई थी। हबीदत आमालुहुम उनके सारे के सारे अमल जो है मिट गए हैं, खत्म हो गए हैं, फासिकून खासिरीन तो नुकसान उठाने वालों में से हो गए हैं। यानी जो ये ऐसी हरकतें कर रहे हैं तो कयामत के दिन उनका पुल खुलेगा और मुसलमान कहेंगे यही है वो तो बड़ी कसमें खाते थे हमारे साथ होने के, इसका कोई फायदा नहीं होगा। या अय्युल्लज़ीन आमनू ए ईमान वालो मैं यर्तद्द मिनकुम अन दीनिही, अगली बात आ तुम में से जो मुर्तद हो जाए अपने दीन से, फसौफ यातिल्लाहु बिकौमिन युहिब्बुहुम व युहिब्बूनहु अज़िल्लतिन अलल मुमिनीन अइज़्ज़तिन अलल काफिरीन युजाहिदूना फी सबीलिल्लाहि व ला यखाफून लौमतल लाइम ज़ालिक फ़ज़लुल्लाह युतीहि मन यशा व अल्लाहु वासिउन अलीम। ऐ ईमान वालो जिसने तुम में से इर्तिदाद इख्तियार किया अपने दीन से तो अन करीब अल्लाह लाएगा ऐसी कौम को जो कि अल्लाह उनसे मोहब्बत करता होगा और वो भी अल्लाह से मोहब्बत करते होंगे, और वो मोमिन पर इंतहाई नरम होंगे और काफिरों पर बड़े सख्त होंगे, जिहाद फी सबीलिल्लाह की राह में लगे हुए होंगे, वला यखाफून और उन्हें किसी मलामत करने वाले की मलामत का कोई डर न होगा। ये अल्लाह का फजल है जिसे चाहता है देता है, और अल्लाह बड़ी वसत वाला बहुत इन वादा है। असल में ये आयत है जिस पर कि मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूं, इस पर गौर कीजिए। मामला सही है कि रब्बुल आलमीन ने फरमाया ऐ ईमान वालों जिसने तुम्हें से दीन से इर्तिदाद इख्तियार किया, मुसलमान हो गए फिर वो मुर्तद हो गया। अब यहां पर कुछ लोग ये कहते हैं कि जो सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के खिलाफत का जमाना आया हज़रत उमर खत्ताब उस्मान गनी का, तो ये वो जमाना था जिसने कि लोगों ने हजरत अली की इमामत को कबूल नहीं किया। तो जिन लोगों ने अली की इमामत को कबूल नहीं किया तो वो इस आयत करीमा के मुश्ताक हैं कि रब्बुल आलमीन ये फरमा रहा है कि ऐ ईमान वालो मैं यर्तद्द मिनकुम अन दीनिही, तो तुम में से जो अपने दीन से मुर्तद हो गया अल्लाह रब्बुल आलमीन एक ऐसी कौम लेकर आएगा जो कि वो अल्लाह से अल्लाह उनसे मोहब्बत करता होगा और अल्लाह उनसे मोहब्बत और वो भी अल्लाह से मोहब्बत करते होंगे, और मोमिनीन पर इंतहाई रहीम करीम होंगे जबकि काफिरों पर बड़े सख्त होंगे। तो ये कहा जा रहा है कि यानी एक ऐसी कौम आएगी जो ऐसा मामला होगा ईमान वालों। तो ये बात कही गई कि ये हजरत अली हैदर करना करम अल्लाह तआला करीम की दरअसल जिन्होंने खिलाफ उनकी इमाम को कबूल नहीं किया उनके लिए है। प्यारे भाइयों ये बर्बाद रहे कि ये आयत करीमा जो है ये उन लोगों के लिए नहीं बल्कि उन लोगों के लिए है जबकि जबकि सही नस्ती के अकबर अल्लाह तआला के खिलाफ का जमाना आया और आप खलीफा बने तो मुख्तलिफ अतराफ के अंदर लोगों ने इर्तिदाद इख्तियार करना शुरू कर दिया।
यहां तक के मेरे आका हुजूर अलैहिस्सलाम के जमाने अकदस के अंदर ही जो आखिरी जमाना था मेरे आका का और मेरे आका मर्द विशाल में थी, तो इन तीन अफराद का दावे नबूवत जो है वो मेरे आका तक पहुंचा था। एक तो मुसैलमा कज़्ज़ाब का, जो उसने ये बात कही थी कि नबूवत में मैं भी हुजूर अलैहिस्सलाम के साथ शरीक होना चाहता हूं, और दूसरा ये कि असद अंसी जो कि अपनी कौम अपने कबीला मुजद्दद जो है उसका सरदार था, उसने भी दावे नबूवत कर दिया था। तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने हाकिम यमन को जो कि मेरे आका का मुकर्रर करदा था फरमाया था कि तुम इसका मुकाबला करो और इसे तुम तहकीक करो, ये तुम्हारे जिम्मे है, तुम्हारे इलाके का बनता है। और तीसरा जो है वो कबीले बनू असद का शख्स जो कि तुलैहा बिन खुवैरिद था, तो वो सरदार था अपनी इस कौम का, इसने भी दावे नबूवत किया। तो इन तीन अफराद ने दावे नबूवत किया था, तो इन हजरत में तो एक तो मुसैलमा कज़्ज़ाब ने किया, दूसरा असद अंसी ने किया, तीसरा तुलैहा बिन खुवैरिद ने किया। ये तीन अफराद थे जिन्होंने मेरे आका के आखिरी जमाने के अंदर ही ये मर्दर मिसाल में मेरे आका की इत्तला पहुंची कि इन्होंने नबूवत का दावा कर दिया है। तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने असद अंसी के लिए तो मेरे आका ने हाकिम यमन को तहरीर फरमाया जाओ और मुकाबला करो, और उसके बाद फिर मेरे आका हुजूर अलैहिस्सलाम का विसाल पाक हो गया। तो सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो हैं आप इस काम के लिए खड़े हुए और आपने फरमाया कि मैं इन लोगों को तहकीक करूंगा। तो उस मौके पर सहाबे कराम जो है वो हर तरफ से ही खतरात देख रहे थे कि ये ऐसे खतरात हैं कि जिनका मुकाबला करना अभी हमारे लिए मुमकिन नहीं, कहीं ये ना हो कि ये लोग जो मुर्तद हो रहे हैं और इसके अलावा और भी कबाइल इस तौर पर मुर्तद होना शुरू हो गए थे कि वो ये कहते थे नमाजें तो हम पढ़ेंगे पर ज़कात अदा ना करेंगे। ये चीज फैलती चली जा रही थी, तो हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को सहाबे करम ने उस वक्त यही मशवरा दिया और यही बात उठी कि इस वक्त मदीना मुनव्वरा के बाहर अपनी ताकत को ना भेजा जाए वरना काम कहीं ऐसा ना हो जाए जो हमारे हाथों से निकल जाए। तो उस मौके पर सैयदना सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खड़े हुए और आपने एक बड़ा ही जबरदस्त किस्म का खुतबा इशा फरमाया और आपने फरमाया जो लोग मुसलमान होने के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु के भेजे हुए दीन अहकाम वगैरह का इनकार करते हैं, चाहे वो जकात ही का इनकार क्यों ना करते हो और नमाज पढ़ते हो, तो जकात का मुमकिन ऐसा ही है जैसा कि नमाज का मुमकिन है। और आपने फरमाया कि मैं उनके खिलाफ जिहाद करूंगा अगर के मेरे मुकाले में तमाम जिन तमाम इंसान और दुनिया के शजर और हजर हर चीज की जमा हो जाए और मेरा चाहे कोई साथ देने वाला ना भी हो फिर भी मैं तरह तरह गड़बड़ लेकर जाऊंगा और मैं जिहाद करूंगा। और ये जुमला आपने फरमाया और फिर आप निकल खड़े हुए अपने घोड़े पर बैठे और निकले, तो सहाबे करम आगे बढ़े और आपको बिठाया और उसी वक्त पूरा नक्शा तैयार किया गया कि अब हमने क्या करना है। असद अंसी तो चलो निवासी भी जहन्नम हुआ और ये के रबी शरीफ के रबी शरीफ के शुरू के अंदर उसके बारे में इतना मिल गई जो कत्ल कर दिया गया है, अब इन दो के बारे में क्या करना है। तो उस मौके पर हजरत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला को तैयार किया गया कि आप जाएं और यमामा के मकाम पर और पहले आप मुसैलमा कज़्ज़ाब से लड़ाई करें और उसके बाद फिर आप निकलेंगे और आप ये दूसरा जो था इब्न खुवैल आप इसकी तरफ जाएंगे और आप जाके इससे जिहाद करेंगे। और ये लश्कर इस अंदाज में रवाना हुआ, जहां जहां से गुजरता चला गया लोग मुसलमानों की ताकत के कायल होते चले गए। ऐसे कठिन वक्त पर भी मुसलमानों ने ऐसे शख्स को जो है वो उन्होंने ऐसा काम किया है कि ऐसे कठिन वक्त पर भी इन्होंने अपनी इतनी बड़ी फौज निकाली है, मालूम ही होता है कि इस मुसलमानों के बहुत कुछ मौजूद है। सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने ये बहुत बड़ा कारनामा किया और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको जबरदस्त किस्म की हिम्मत और कुव्वत और ताकत अता फरमाई और जुर्रत अता फरमाई जिसकी बिना पर आपने तमाम का तमाम काम किया। और ये है कि हम ये बात कहते हैं कि आयत करीमा हज़रत अली की इमामत के मुनकरीन के बारे में नाजिल नहीं हुई,
बल्कि ये आयत करीमा जो है ये तो सैयदना सिद्दीक अकबर के हक में नाजिल हुई थी कि जिन्होंने मुर्तदीन का मुकाबला किया और आप तारीख ने साबित कर दिया कि इस्लाम में मुर्तदीन के साथ सबसे पहले जिन लोगों ने जंग की है वो सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु। तारीख एक बात साबित कर रही है। अब इस पर यह बात कहना कि नहीं ये वो लोग नहीं है बल्कि दूसरे लोग हैं जो कि हज़रत इमामत को कबूल नहीं किया, तो बात यह है कि इस आयत करीमा को आप खुद पढ़कर ये फैसला कर सकते हैं कि क्या इस आयत करीमा का मिज़दाक वो लोग हैं जो कि सैयदना सिद्दीक अकबर उनकी जमात थी, या इसका मतलब यह है कि जिन्होंने इमामत अली को कबूल नहीं किया मुनकिरीन थे या वहंतरी को खिलाफत खलीफा नहीं बनाया वो लोग मुराद हैं। आप खुद गौर करने की रब्बुल आलमीन ने कुरान पाक में फरमाया। आप आयत करीमा पढ़ते चले जाइए बात बिल्कुल खुल जाएगी, इस पर किसी दलील देने की हमें जरूरत नहीं है। रब्बुल आलमीन ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू ऐ ईमान वालो मैं यर्तद्दु मिनकुम अन दीनही, जिस शख्स ने इर्तिदाद इख्तियार किया तुम में से अपने दीन से मुर्तद हुआ काफिर हो गया इस्लाम लाने के बाद, فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين عزة على الكافرين। रब العالمین ने फरमाया कि जो मुर्तद हुआ है उसके लिए क्या होगा, अल्लाह ताला अनकरीब एक ऐसी कौम लेकर आएगा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उन लोगों से मोहब्बत करता होगा और वो लोग भी अल्लाह से मोहब्बत करते होंगे। ठीक है, एक ऐसी कौम लेकर आएगा जो ऐसे करेंगे। अज़िल्लतिन अलल मोमिनीन, मोमिनीन के बड़े नरम होंगे, अय्युज़्ज़तिन अलल काफिरीन और काफिरों पर बड़े सख्त होंगे, युजाहिदूना फी सबीलिल्लाह जिहाद करेंगे अल्लाह की राह में, वला यखाफूना लौमत लाइम और किसी मलामत करने वाले की मलामत वो कबूल ना करेंगे। अब आप खुद गौर कर लो प्यारे भाई, बिल्कुल बात बात है, बिल्कुल खुली बात है। वो ये है कि ये बात तो हर शख्स कहता है, चाहे जिसने ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ा वो ये बात तो मानता है कि हजरत अली हैदर करार करम अल्लाह ताला वजहुल करीम ने, हजरत अली हैदर करार करम अल्लाह ताला वजहुल करीम ने हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाह ताला के दस्त हक पर असर बयान की है। ये तो भी पहले अच्छा जी बेयत की है और उसके बाद आपने हजरत उमर बिन खत्ताब के हाथ पर बेयत की, फिर आपने हजरत उस्मान गनी के हाथ पर बेयत की। ये गलत बात है कि ये कह दिया जाए कि तकिया किया, ये हम कहते हैं नहीं हजरत अली ने जाहिर भाई एक था वगैरह, वो एक अलग मामला है, उसको हम नहीं छेड़ते, उसको हम नहीं छेड़ते। यानी बेयत तो की ना, ठीक है ना। अब अगर ये मुझे बताओ कि अगर इससे मुराद हजरत अली और उनकी जमात है तो यहां पर कुरान पाक में रब्बुल आलमीन ने फरमाया है, परवरदिगार ने फरमाया वला यखाफूना लौमत लाइम, वो किसी मलामत करने वाले से ना डरेंगे, युजाहिदूना फी सबीलिल्लाह अल्लाह की राह में जिहाद करेंगे। बात बिल्कुल खुल गई है कि वो जिहाद करेंगे और वो किसी मलामत करने वाले की मलामत से ना डरेंगे। अगर इससे मुराद मुर्तदीन से मुराद अगर वो लोग होते जो कि जिन्होंने हजरत अली को खलीफा नहीं बनने दिया, तो ऐसी सूरत में फिर हजरत अली के खिलाफ बाकायदा जिहाद करते और किसी मलामत करने वाले की मलामत से ना डरते। बात बातें हो गई नहीं हो गई, वो जिहाद करेंगे अल्लाह की राह में, वला यखाफूना लौमत लाइम, इसका मतलब यह है कि अगर ये इससे मुराद अगर वो ये लोग हैं तो हजरत अली जिहाद करते और तकिया ना करते, किसी मलामत करने वाले की मलामत से न डरते।
ठीक है, इसमें तो आपको दूसरी राय है ही। रब्बुल आलमीन ने फरमाया ज़ालिक फ़ज़लुल्लाह युतीहि मन यशा, यानी ये असल में एक बात यह है कि यानी ये आयत करीमा नाज़िल पहले हो गई लेकिन इसका जो मिस्ताक है, जो लोग जाहिर हो रहे हैं वो बाद में जाहिर हो रहे हैं। यानी आयत नाज़िल हो चुकी, मेरे आका के आखिरी जमाने में लोगों ने ऐसा काम किया, इब्तिदा इख्तियार किया और उस पर सहाबे कराम की जमात पूरी एक हो गई, युनाहिदून फी सबीलिल्लाह हो गए और इंतशार किया है अज़िल्लतिन अलल मोमिनीन, मोमिन पर इंतहाई रहीम करीम है, इज्जतिन अलल काफिरीन, काफिर पर इंतहाई जलाल और इंतहाई सख्त है, वला यखाफुन लौमत लाइन, किसी मलामत करने वाले की मलामत से न डरे। सैयदुल सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु खुद का मतला रहा है कि आपने सारे सहाबे कराम को मुखातब करके कहा कि अगर से बुरी तरह तना निकलना फिर भी मैं निकलूंगा। मालूम ये हुआ कि उस जमात के अमीर, उस जमात के खलीफा सैयदुल सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु थे, वला यखाफुन लौमत लाइन, आप उस जमात के अमीर थे। अब देखिए ये आयत पहले नाजी हो गई, आयत पहले नाजी हो गई और उसके बाद ये इसका सिलसिला बाद में शुरू हो रहा है। ये इसी तरह है जिस तरह की रब्बुल आलमीन फरमाया वइन ताइफतानि मिनल मुमिनीना इक्ततलु फअस्लिहु बैनहुमा फइन बगत इहदाहुमा अलल उखरा फकातिलु अल्लती तबगी हत्ता तफीअ इला अमरिना फइन फाअत फअस्लिहु बैनहुमा बिलअदल मुक्सितीन। रब्बुल आलमीन ने फरमाया अगर ईमान वाले दो गिरोह आपस में कताल कर बैठे, फासले हो बेना हो मा, तुमके दरमियान में तुम इसलाह कराओ, सुलह करा दो, फहीम बगत हिदा हो मारे नुखरा, फिर अगर एक उनमें से दूसरी पर ज्यादती करे, फकातिल्लती तबगी हत्ता तफिया इला अमरिल्लाह, तो उससे लड़ो जो ज्यादती का मुर्तकिब हुआ है यहां तक कि अल्लाह के हुक्म की तरफ वापिस आ जाए। फइनफात, फिर अगर वापिस आ जाए, फअस्लिहु बैनहुमा, तो उनके दरमियान में इस्लाह से काम लो, बिलादुल इंसान वाक्सिदु, इंसाफ करो, इन्नल्लाह युहिब्बुल मुक्सितीन, अल्लाह तआला इंसाफ करने वालों को पसंद फरमाता है। मोमिनीन के ये दो गिरोह जो आपस में लड़े और उसमें इसना कराने का हुक्म आया और अगर कोई अगर उनमें से दूसरे पर ज्यादती करे तो जो ज्यादती करने वाला है उसके लिए हुक्म यह है कि उसकी पकड़ की जाए यहां तक कि वो अल्लाह के हुक्म की तरफ वापस आ जाए। ये कौन से दो गिरोह थे? ये वही दो गिरोह थे जिनके बारे में मेरे आका हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरा बेटा ये हसन जो है मोमिनीन के दो गिरोहों में सुलह कराएगा। असल में ये आयत तय नाजिल हो गई लेकिन इसका मिसदाक बाद जहन हो रहा है। इसी तरह ये आयत करीमा जो है तय नाजिल हो चुकी थी लेकिन इसका मिसदाक जो है ये बाद में जाहिर हो रहा है और ये हजरत सैयद सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बारे में बिल्कुल जाहिर बाहिर आया ही आए तकरीबा। रब्बुल आलमीन ने फरमाया इन्नमा वलीयुकुम अल्लाह व रसूलुहु, अल्लाह इन्नमा वलीयुकुम अल्लाह, तुम्हारा दोस्त सिर्फ अल्लाह है और उसके रसूल, ठीक है जी, वल्लज़ीन आमनु, और जो कि ईमान लेकर आए, अल्लज़ीन युकीमून सलात, नमाज कायम करते हैं, और युतून ज़कात, ज़कात देते हैं, और राकिऊन और रुकू, आज जी से झुकने वाले हैं, ومن يتولى الله ورسوله يدرك ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا اور جو مددگار بنائے اللہ کو ورسوله اور اس کے رسول کو والذين آمنوا اور ایمان والوں کو फिन हिजबल्लाहमालिबून, तो बस अल्लाह ही का गिरोह गालिब है जिसने अल्लाह को मददगार बना लिया, अल्लाह के रसूल को मददगार बना लिया, ईमान वालों को मददगार बना लिया, अल्लाह को और सारे गैर उल्लाह को मददगार बना लिया,
तो क्या है फैन्ना हिज़्बुल्लाहुम गालिबून, तो बेशक अल्लाह का गिरोह जो है वो गालिब आने वाला है। लेकिन रसूल को हम अपना मददगार कैसे बनाएंगे प्यारे साथियों, इसी एतबार से बनाएंगे। अल्लाह वालों को मददगार कैसे बनाएंगे, इसी एतबार से बनाएंगे कि मदद करने वाला अल्लाह है और ये सारे वसीला है। इसमें हमारी कई मतों गुफ्तगू हो चुकी है प्यारे साथियों, मैंने बहुत ही मुख्तसर अंदाज में इस बात को निपटाने की कोशिश की है। अब हम इंशाल्लाह अगले जुमा मुबारक में मेरा शरीफ पर इंशाल्लाह बोलेंगे, ठीक है ना, और उसके बाद फिर भी तरतीब इंशाल्लाह, मुझे उम्मीद बहुत है इंशाल्लाह ये ऐलान तो मेरा शरीफ पर ही होगा, रात में होगा इंशाल्लाह, हर जुमे हजरत अली पर उनके मुख्तलिफ पहलुओं को लेकर और उस पर गुफ्तगू की जाएगी। प्यारे भाइयों, हम अली के मानने वाले हैं, हुब्बे अली हमारे दिल में है, मगर बोझे माविया नहीं होना चाहिए। हम हमारी यही एक दावत है और हमारा यही पैगाम है। ऐ सुनियो, मुझे एक बात याद आती है, एक मत अल्लाह फजी साहब ने यह बात कही और गालिबन मेरे शेख के सामने कही है, क्या हुआ मेरा बचपना था मुझे इतना याद नहीं बात, लेकिन वो मुझे बात जितनी याद है पेश करता हूँ कि ये कहा जाता है कि हजरत माविया जो है वो एक बड़ा कठिन दरवाजा है, जो इसमें से गुजर गया वो पास हो गया, जो रह गया सो रह गया। ऐसा अल्लाह रब्बुल आलमीन हम पर करम फरमाए और हम पर रहमत फरमाए, आमीन। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। साथियों, उस्ताद उलमा शेख नदीस हज़रतुल्लाह मुफ्ती हूँ, एक बार सर सईद रहमतुल्लाहि अलैह ने कोस मुबारक है, कल एक बड़े दुआ होगी शादाब करोनी की जाए रसीद में, कल एक बड़े दिन में दुआ होगी आपको मुबारक की। और ये कि दर्शक सार फजीलत जामे मोहम्मदिया खलीलिया जाए मस्जिद फरीद सुखेरा, ये कौन है, ये कौन लोग हैं है? अच्छा, फैसे कॉलोनी 10 मार्च में बरोज बुध बाद नमाज मगरिब जलसा की कार्रवाई शुरू होगी, यानी कि जलसा सारे फजीलत जामे मोहम्मदिया खलीलिया जामे मस्जिद फरीदा फरीद सुखेरा। क्या फिर मेरे साथियों माशाल्लाह मोहम्मद जाहिद सीधी साहब की तरफ से माशाल्लाह हजारों की तादाद में दुर्द पाक आया, रोमिजहरा गुरुद मौसी शरीफ और वालदा चार साल से मरीज ने दुआ के लिखात से अल्लाह मोहम्मद जाहिद, ये तो जतोई वालों की तरफ से अफजा मोहम्मद जाहिद सईदी मंडी अजान की तरफ से दुर्मुख्तार खैर शरीफ और दुर्द खिजरी माशाल्लाह 1 किलो मरतबा, दुर्मुख्तार खैर शरीफ 2 लाख मरतबा और जरीन बीवी और बहरपुर मुख्तलिफ दुनिया पाक में हैं 1.5 लाख मरतबा और जामिया इस्लामी अरबिया मालूम और टी ब्लॉक में मुल्तान की तरफ से माशाल्लाह हमारे बच्चों ने जो बालों पर पढ़ के कुछ इकट्ठा कर लेते हैं, दुनिया बाहर कुमार शीफ 6308 मरतबा और दीगर और दुनिया 1 लाख 1.5 लाख मरतबा, ये सब इन्होंने अता फरमाए। और मोहम्मद रिजा मुमताजाबाद दुनिया खैर शिफ है 2,65,019 मरतबा और रबे की आरफिना फोर्स की तरफ से भी माशाल्लाह नूरे पाक 10,54,224 मरतबा और दुमिरफ्तार खैर शिद है 24,000 मरतबा बरए शाहब अमीर मुजाहिद शबरदमा हजरत साहब रिजवी और ये कि फिदा काबी मोमिया रसूलुल्लाह ये व्हाट्सएप ग्रुप की तरफ से माशाल्लाह मुख्तलिफ नूरे पाक में हैं 1,06,14,95 मरतबा और ये कि जामिया सईद बिस्ती शाह वाला 19 कसी मुल्तान यहाँ से भी दुर्बार मुख्तलि पाक में हैं, ये तकरीबन 1.25 लाख के करीब आए, 1.25 लाख से ज्यादा आए और ये दुर्बार पहुंचे और ये और माशाल्लाह। और ये कि दुर्मिफ्तार खैर शरीफ ये जो है मदरसा फैदान रसूल
का कुल दुनिया ताप जो है 2,08,500 मरतबा हुआ। वजह अरबिया से रसोली स्कूली बुल मुल्तान निगरानी मुस्लिम हम का चुकर्जी साहब गाँव के इब्तदा अल्लाह तआला करम फरमाए। और ये कि मदरसा हबीब मदारिस हमारे मौलाना मुनीर अहमद हाशमी सैदी साहब भरम के मदरसे की तरफ से भी बहुत सारे दुनिया पाक हजारों की तादाद में इन्होंने भेजा। जमाल माशाल्लाह। और जामिया इस्लामिया अरबिया मालूम आयशा का कैंपस के जहीर मुल्तान से मोहम्मद कबीर 1500 मरतबा, गुलबिदार रशीद 11,000 मरतबा, दुलबारू कुमार रशीद है 11,000 मरतबा, दुलबारू हुसैन जमाल जो है वो भी 11,000 मरतबा, गुलतान खैर 5,00,000 मरतबा। और ये हमारा जामिया की शाख तारिक आबाद जो है वहां से दुलबिदार रशीद 1,05,000 मरतबा और दीगर माशाला कुल 3,87,726 रुपये ने भेजा। जामिया तो सेफ की तरफ से माशाल्लाह ये दूल पाक तमाम दूलिबाजों ने भेजे और अर्शे भी ये कुल की तादाद जो है 10,83,626 मतलब बनी। और हमारे महफिल का दूल पाक माशाल्लाह आज तो आपने जनाब रिकॉर्ड तोड़ दिया तकरीबन कमी करने में। दुरुबार कुमार सिंह है कुल 58,650 मतबा, इतनी बड़ी महफिल में दूल जो है 58,650 में तो कोई बात बन नहीं रही। दुलभार कुमार सिंह की आपको पढ़कर आना चाहिए पहले साथियों, आप दूसरी पढ़कर आओ पहले भाइयों। असल में थोड़ी सी बात करूंगा अभी आपसे। दूर मुल्तान खैर सिर्फ 4,62,480 मरतबा, मोहम्मद कबीर सिंह जो है वो भी 131 मरतबा, दुलभार हुसैन 1,329 मरतबा, दुलमिजार रशीद जो है 57,972 मरतबा, दीगर दुल्हे पाक जो है 16,93,980 मरतबा। आज का कुल दूर नेपाल जो है वो 2,91,14,880 मरतबा हुआ है। माशाल्लाह ये कारी उमर साहब और उनके दोस्त अहबाब इनके शागिर उनकी तरफ से लाखों की तादाद में दूर नेपाल अल्लाह तआला कबूल मंजूर फरमाए। तो बहरहाल ये बात मैं आपसे कर दूं प्यारे साथियों कि ये महफिल जो है इसको आप ये एक रिवायती महफिल ना समझना, ना ही उस अंदाज में होती है, ना इस महफिल का कुछ चंदा होता है। चंद दोस्त हैं हजरत साहब की मतलब ये हिस्सा हम अलहमदुल्ला भरपूर हिस्सा डालते हैं अपने तौर पर जो भी होता है। और ये कि हर जुमे के जुमे का पहुंच जाता है मामला। और ये कि और अपने चंद अहबाब हैं जो कि मिलके फकीर की फकीर भी कुछ लोग थोड़ा बहुत डाल लेता है तो करके। और जनाब इस महफिल का कोई चिंता नहीं होता। तो आज गुजारी ये है कि इस महफिल के तकादों को पूरा करें। और तकादे इसकी ये हैं कि आप नमाज पढ़ने बात करें और दूसरी पढ़कर मेरे साथ दूसरी पढ़ने से बड़ी दिल की बड़ी सफाई सुथराई होती है। वैसे ही मदद करो दूर बार उसने जमान हमारे पास तुलवाने शुरू किया, बड़ी इनकी पाकिदगी हासिल हुई। फिर जवान तो उसी नसीब होता है जिसकी जिसका रसीब खुला होता है। 41 मतलब रोजाना 41 मतलब पढ़ने में पौना घंटा सिर्फ लगता है। दुरुद बाद पहुंचने वाले जमाल एक मिनट में एक मतलब पढ़ा जाता है आसानी से। तो अगर आप 41 मतलब पढ़ेंगे कुल पौना घंटा, ये तो बड़ी ज्यादा बहुत ज्यादा वक्त नहीं है। लेकिन आप इसकी हवाएं जो है आप एक महीने डेढ़ महीने के बाद देखें कि आपका दिल क्या वैसा ही है जैसे पहले था। ऐसे ही बात कहता हूं इंसान को तब्दील कर देता है। मेहरबानी करें आप दूसरी की आप महफूज करें और दूसरे पाक जब पढ़ें तस्वूर में पढ़ें। हजूर अली सलाम साहब को शब्द गुमाशी को तस्वूर लेकर वहां से नूर निकल रहा है और आप आ रहा है। मेरे साथ ये बात की सच्ची बात बताऊं आपको, हम लोग पीछे क्यों रह गए हैं? सीधी बात करो हम पीछे सीधे रह गए हैं क्योंकि आजकल के जमाने में हमने अपने असलाह के तरीकों को अपनाया। आप कहेंगे क्या बात हो गई, असलाह के तरीकों को अपनाने से तो इंसान आगे निकलता है? नहीं, बात यह है कि हमारे असलाह का जो तरीका था ना वो ये था कि दुनियादारों के साथ और हुकूमत के कारिंदों के साथ ज्यादा मेल झोल नहीं रखना। जो आ गया सलाम, जो नहीं आया किसी की तरह रुजू नहीं करना। उस जमाने का माहौल भी अलग था,
और ये कि वो अपने दिल की कुव्वत से सारा काम कर दिया करते थे। अब जमाने का माहौल भी और है और दिल की कुव्वत भी वो नहीं रही और हमें तरीका वो अपना नहीं आया, तो फिर पीछे से जाना था तेरे साथियों। लेकिन इतनी बात जरूर है, ये बात देख लो कि अगर अभी भी अगर तुम लोग हमारे साथ मिल जाओ ना, सही बात कहता हूं, आप मेहनत के लोग मिल जाओ ना मेरे साथ, सही कह, हम काया पलट पलट जाए, हकीकत आप किस तरह मिलोगे, सिर्फ इस तरह मिलो कि आप ना दूर के पास कसरत करो और आप मुराकबे में बैठो और इस सब उस दूर पाक पढ़ो कि निशब्द गुंबद नूर आ रहा है तुम्हारे तो मुंतकिल हो रहा है और हुजूर अलैहिस्सलाम के अमान में हम सब लोग जा रहे हैं। बस ये काम करते चले जाओ, सही बात कहता हूँ, खुद ब खुद ही तुम्हारी बरकत ऐसी होंगी और नूर मोहम्मद की बरकत ऐसी होंगी, सारा का सारा माहौल हमारा होगा। हमारा एक बंदा जो मुत्तकी की जगह बैठा हुआ हो ना, पूरे इलाके को संभाल लेता है। सही हदीस अरबी रजी अल्लाह ने फरमाया, हदीस पाक में आता है कि तुम बुराई होते हुए देखो उसको तुम हाथ से रोको, हाथ से नहीं रोक सकते हो तो उसे तुम जबान से रोको, जबान से नहीं रोक सकते हो तो उसे तुम दिल से बुरा जानो। तो हदीस अरबी फरमाते हैं कि ये दिल से बुरा जानने का मतलब क्या है, तुम दिल की कुव्वत से उसको रोको, और ईमान का ज़ईफ से दर्जा है, ज़ईफ ज़ोर से नहीं बल्कि ज़ईफ से है, इस मान होते ईमान का दुगना दर्जा है, दिल की कुव्वतों से बड़े बड़े काम हो जाते हैं। मोबाइल बंद कीजिए, मोबाइल बंद करें, मेरे साथ मेहरबानी करके आपका थोड़ा साथ दो, नेकी की तरफ आ जाओ, सारे काम सीधे हो जाए, हकीकत आपसे हमने कोई और चीज तलब की नहीं। ये जहां तक मामला है कि वल्ला ईदगाह शिक यहां रखा हुआ है, ये तो दीन की खिदमत है, ईदगाह भी लग रहा है, आपके सामने लग रहा है, और आप कितना डालते हो, आप बताओ, पांच रुपए डाले, दस रुपए डाले किसी ने, बीस रुपए डाले किसी ने, कोई है जो सौ रुपए डाल दिया, हमारे इतने बड़े बड़े मजे में शायद ही होगा कोई कमी को पांच हजार रुपए डाल दिया। ऐसे सुनियो, ताहिर में से हमारी ये बात हो रही थी परसों शाम में की गई, कभी पूछने गया, ये बात हो रही थी हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि दीन गरीबों से चला है, गरीबों में लौट आएगा। अब वो जमाना आ चुका है कि दीन ए लोगों तुम्हारे अंदर मौजूद है और बाकी जो है ना बस वो सारा मामला ऐसे ही रह गया है। कोई कोई है जो कि हमारा दुनियादार है तो कोई कोई है, बहरहाल असर की अजान जो है वो पौने पांच बजे हैं, वक्त तशरीफ लाएं, मेहरबानी फरमाएं, नमाज पांच वक्त पढ़ें और कहे पर रचना करें, एक वक्त लें, एक ही कप लें, और दोबारा जरूर पड़े तो आपको कोई रोकेगा नहीं, इंशाल्लाह मौजूद होगा, जरूर मिल जाएगा इंशाल्लाह आपको। कुर्सियों पर मैं साथ बच्चों को ना बिठाएं और ये कि मेहरबानी फरमा के तमाम हजरात मिसवाक वगैरह करके और साफ सुथरे लिबास पहन कराएं, कपड़ों वगैरह साफ सुथरे होने चाहिए और किसी को कोई तकलीफ न दें बैठने में उठने में, बादब होकर आए, बादब होकर बैठे, अल्लाह ताला आपको जय खैर फरमाए। और इसमें एक और बात भी आप शेयर कर दूं कि मेहरबानी फरमाएं कि जिस अभी दुआ होती है ना, सब लोग तसव्वुर में अपने लिए दुआ करें, तसव्वुर का वक्त एक तो आप असल में देर से आते हैं, महफिल का वक्त दूसरी जो महफिल का वक्त होता है वो गुजर जाता है, उस वक्त की दुआ तो बड़ी अहम दुआ होती है, वो तो दूल्हे पाक की बात की दुआ होती है, और इस वक्त की दुआ जो खत्मात शरीफ की होती है इसके अंदर तमाम अरवाह मुकद्दस साहब की तवज्जो होती है, जाहिर हुई कोई सारे साफ हो रहा होता है, वो दुआ दुल्हे पाक की दुआ होती है, ये दुआ जो है अपने असलाफ की रूहानी तवज्जो को तवज्जो उनकी होती है कि अब खत्म क्यों हो रहा है, अब हर एक सारे साहब हर एक रूम में तवज्जो होती है। तो आप लोग अपने लिए दुआ करें और ये कि आप हमसे बस आप तशरीफ लाएंगे इंशाल्लाह, हम आपकी दुआ करते जाएंगे और आप आगे निकलते जाएं, जरा भी रुके नहीं, क्योंकि जिन लोगों ने दुआ करानी है वो हंसा करना तो शिफरमा है, और जब आप लोग दुआ करेंगे अपने दिल में तस्वूर में लेकर और आप दुआ कर देंगे अपने लिए, ठीक है ना, आपसे सिर्फ हल्का हल्का समूह, हल्का हल्का समूह साफा होता जाएगा, हल्का हल्का समूह साफा होता जाएगा, और भी आप किसी ले जाएंगे, अल्लाह आपको सलामत रखे, वरना इसमें बहुत दूर बहुत देर हो जाती है, मेरे से बहुत वक्त लग जाता है, तो आप लोग मेहरबानी फरमाएं, अल्लाह आपको वैसे दुआ तो एक होगी ना, जी भाई हम कोई दुआ ये करो, कोई दुआ काफी,
उसके बाद हल्का हल्का मुसाफर, हल्का हल्का मुसाफर, क्योंकि आप तो आए इतनी दूर से, आप लोग ख्वाहिश होती है थोड़ा सा आ लें, कोई सर पे हाथ रख दें, कोई आप कंधे पर हाथ रख दें, इस तरह ये ठीक है। जाहिर है वो तो अपने साथी तो है, अब आप ख्वाहिश तो है, लेकिन रुक कर बात दुआ कराना इससे बड़ा वक्त लग जाता है। आप अपने दिल से दुआ करें, हमेशा दुआ करेंगे आप लोग, अपने दिल में अपना मकसद रखें और आप दुआ करें, इंशाल्लाह कबूल फरमाए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي أول تجلياتك من حسنك الأزل وأول تعيناتك المعظم ومظهرك الأتم وكنزك العظم الذي تنحل به العقد والقرب وتقضى به الحوائج ويسأل به الكريم حسن الخواتيم وتكشف بأنواره الظلمات بدون صعوبة وعلى آله وصحبه في كل حين وآن بقدر حسنه وجماله وجوده ونواله وعلومه وقدره وتصريفه جملة بعدد كل معلوم لك يا الله يا الله يا الله يا سيدي يا رسول الله إني أتوجه بذاتك القدسية وصفاتك الربانية إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي اللهم فشفعه فيا بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي أول تجلياتك من حسنك الأزل وأول تعيناتك المعظم ومظهرك الأتم وكنزك العظم الذي تنحل به العقد والقرب وتقضى به الحوائج ويسأل بوجهه الكريم حسن الخواتيم وتكشف بأنواره الظلمات بدون صعوبة وعلى آله وصحبه في كل حين وآن بقدر حسنه وجماله وجوده ونواله وعلومه وقدره وتصريفه جملة بعدد كل معلوم لك يا الله يا الله يا الله يا سيدي يا رسول الله إني أتوجه بذاتك القدسية وصفاتك الربانية إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي اللهم فشفعه فيا بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل صلاة كاملة
وسلم سلاما تاما على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي أول تجلياتك من حسنك الأزل وأول تعيناتك المعظم ومظهرك الأتم وكنزك العظم الذي تنحل به العقد والقرب وتقضى به الحوائج ويسأل بوجهه الكريم حسن الخواتيم وتكشف بأنوار الظلمات بدون صعوبة وعلى آله وصحبه في كل حين وآن بقدر حسنه وجماله وجوده ونواله وعلومه وقدره وتصريفه جملة بعدد كل معلوم لك يا الله يا الله يا الله يا سيدي يا رسول الله إني أتوجه بذاتك القدسية وصفاتك الربانية إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي اللهم اكشف لي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد مفتاح الخير والأسرار ومغلاق الشر والظلمات وآله وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد مفتاح الخير والأسرار ومغلاق الشر والظلمات وآله وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد مفتاح الخير والأسرار ومغلاق الشر والظلمات وآله وبارك وسلم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معادن الجود والكرم وآله وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معادن الجود والكرم وآله وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معادن الجود والكرم وآله وبارك وسلم بسم الله الرحمن الرحيم وأما السائل فلا تنهر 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 وأما السائل حبيبي يا رسول الله وأما السائل فلا تنهر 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 حبيبي يا رسول الله وأما السائل فلا تنهر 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 وأما السائل فلا تنهر
اللهم صل على سيدنا مولانا محمد المصطفى بديع الطاعة وبحر الوفاء بديع الجمال وبحر الشفاء سيدنا أبي الزهراء وآله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد المصطفى بديع الطاعة وبحر الوفاء بديع الجمال وبحر الشفاء سيدنا أبي الزهراء وآله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد المصطفى بديع الطاعة وبحر الوفاء بديع الجمال وبحر الشفاء سيدنا أبي الزهراء وآله وبارك وسلم. Oh,
को सहरा मारे या जलवाए सुन्नत नहीं हूँ कोई सी इज्जत नहीं हूँ क्या तेरी सुन्नत नहीं हूँ या कभी الناس من شر الوسواس الخناس
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين، دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، فآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد، مفتاح الخير والأسرار ومغلاق الشر والظلمات، وآله وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. اول آپ کے درود پاک، ایک مرتبہ سورۃ الفاتحہ، تین مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھ کے حضور کے منت کرتے ہیں. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد المبارك وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. يا إله العالمين، استغفر لنا فاض سورة الفاتحة إخلاص الفاض، اور جو دروشی میں تم پڑھا گیا جو تک
तस्वीर चाहिए हुई जो कि तिरस्कार आए उस सबका सवाल और पूरे हफ्ते मुख्तलिफ मकाम दूषित पड़े गए और तस्वीर बयान की गई उस सबका सवाल और महादर मंदरशी का सवाल और इस हिस्से में जो खर्च किया गया सबका सवाल बारगाह रिसालत सरकार आलम जो रिसम ताजार मदीना सरवर कौनैन सरवर कायनात सैयद आलम रूह कायनात जनाब अहमद मुस्तफा हजरत मोहम्मद मुस्तफा वसल्लम में पहुंच गए सरकार के वसीले जलीला से तमाम नबीन और मुसरीन सिद्दीकीन शुहदा सालिहीन सहाबा किबार सहाबा किराम अहले बैत अतहार वल तहारात महात्मा मोमिनीन हजरत ताबईन तबे ताबईन अगवास खत्ताब मुतबा मुकबा صالحین صالحات عارفین عارفات کاملین کاملات طیبین طیبات ظاہرین ظاہرات ساجدین ساجدات جمیع مشائخ کرام جملہ سلاسل عالیہ جمیع ائمہ مجتہدین کی مقدس بارگاہوں پہنچ کر بالخصوص بالخصوص جگر گوشہ سید النساء العالمین حضرت زینب کبرا بنت علی المرتضیٰ کرم اللہ تعالیٰ علیہ کریم جن کی وصال جن کا وصال 13 رجب کو ہے اور 15 رجب کو حضرت گلشن نبوت کے مہتے پھول حضرت سیدنا امام جعفر صادق علیہ السلام تو وصال ہے ان کی بارگاہ میں اس کے طور پہنچے حضرت زینب کبرا کی بارگاہ مدرب کے صدقہ پہنچے اور ہمارے امام امام آدم حضرت امام امام الائمہ سراج الامہ حضرت امام ابو حنیفہ نعمان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں درحمت میں سے سوال پہنچی حضرت کی جو تاریخ ہے ہمیں بھی یاد نہیں ہے اور بالخصوص مخصوص شاہ بادل مکانی چندی میں نورانی غوث سمدانی قبل ربانی محبوب زمانی الغوث العظم الشیخ ابو محمد محی الدین سید عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں درحمت میں سوال پہنچی اور بالخصوص بالخصوص سلطان الہند عطاء رسول خواجہ صادقان حضرت خواجہ محمد بن چشتی اجمیری سنجرانی سنجری غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں درحمت میں سوال پہنچی اور بالخصوص بالخصوص خواجہ صادقان حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں درحمت میں سوال پہنچی اور بالخصوص بالخصوص سلطان المشائخ دبت الولیا زوب الولیا حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں درحمت میں سوال پہنچی اور بالخصوص بالخصوص خواجہ صادقان حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء دہلوی محبوب الہی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں درحمت میں سوال پہنچی اور بالخصوص بالخصوص مخدوم اولیاء حضرت سیدنا مخدوم علاء الدین علی احمد صاحب القلیری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں درحمت میں سوال پہنچی اور بالخصوص بالخصوص ہمارے دادا مرشد کریم سند المحدثین شیخ المشائخ حضرت علامہ سید محمد خلیل کاظمی قدس سرور رضی کی بارگاہ میں درحمت میں سوال پہنچی اور بالخصوص بالخصوص ہمارے مرشد کریم ہمارے مرشد کریم ہمارے مرشد کریم بدائی زمان راوی دوران قطب القطاب حضرت علامہ سید احمد سید کاظمی قدس سر رضی کی بارگاہ میں درحمت میں سوال پہنچی اور بالخصوص بالخصوص ہماری اماں حضور رحمۃ اللہ تعالی علیہا کی بارگاہ میں درحمت میں سوال پہنچی اور بالخصوص بالخصوص ہمارے خاندان کے جتنے افراد اس دنیا سے رخصت ہو گئے ان سب کی روح ارواح طیبات کو اس کے سبب پہنچے اور اس محفل میں جتنے حاضرین ہیں جتنے والدین اجداد امجاد جدات دنیا سے رخصت ہو گئی
उनके रवायत है ये बात के साथ और ऑनलाइन और खतीब अहले सुन्नत आशिक रसूल हजरत अल्लामा मौलाना मोहम्मद शफी काड़ी जिन्होंने इश्क रसूल की शमा जो जलाई थी उनकी रोह फिक्र को इसके साथ और ऑनलाइन हजरात जो मौजूद शरीक में उनके लिखते हैं अजीब अकाड़े वालदेन बुजुर्ग उनकी रवायत है ये बात उसके साथ अल्लाह तला इन सब की मफरत समाये हमारे तमाम मशाए के दर्जात बंद दर्जात बंद समाये अपने फजलकम से अपने फजलकम से खसूसी निकाह करम हमारे सामने आपकी खसूसी निकाह करम हमारे सामने इमाम जाफिर साजिद की खसूसी निकाह करम हमारे सामने हजरत इमाम आजम की खसूसी निकाह करम हमारे सामने हमारे शेख करीम की खसूसी निकाह करम हमारे हमारे सामने हाल इस मुबारक अदमत और रहमत वाली दर्श कुरान की महफिल में हमारी हाजिरी को कबूल करें और सब हाजरीन के इजलास का बेहतरीन अजर अदा करें सबको दीन और दुनिया की नियमतें अता करें सब हाजरीन के रिश्ते हलाल में सत्य में कबूल करें इस पाक महफिल का सत्ता दुरुजबाग की पाक महफिल का सत्ता लोगों को तंगदस्ती से नजाता गुरबत से नजाता रिज की फराकी का हमार दे रिज की फरवानी का गैर से रिश्ते हलाल के द्वारा निकलता है गैर से रिश्ते हलाल के द्वारा बहुत से दोस्त शरीर हमारी बुरान में है और वहीं कराते रहते हैं दिल की गहराई से दुआ करें अल्लाह इस आजमाई से न जाता अल्लाह रिज की फराकियत फरवानी का अल्लाह तला बीमारों को सेहत का सब बीमारों को सेहत का हमारी दाहरी बातनी जिसमानी रूहानी बीमारियां दूर है मैं भूल गया कि डॉक्टर मोहम्मद आसिम साहब की फूफी जान का इंतकाल हो गया वर्कर मोहम्मद असगर सईदी की साला का इंतकाल हो गया मोहम्मद शहजाद सईदी के दादा जान का इंतकाल हो गया गुलाम मुस्तफा के वालिद खुदा बख्श का इशारे सवाब का दिन है और नाथ खां अलहाज सईद हाशमी साहब का इंतकाल हो गया है वर्कर मोहम्मद रफीक सईदी की वालदा की बरसी है मोहम्मद आबिद अली गोगा वर्कर महफिल की उसकी बरसी वालदा की बरसी है हाफिज मोहम्मद शरीफ की ईदगाह के तालिम उनके वालद का इंतकाल हो गया है वर्कर मोहम्मद इस्माइल सईदी की भूमि जान फौत हो गई है और वर्कर मोहम्मद नाम सईदी की वालदा का इंतकाल हो गया है अल्लाह इन सब की अरवा को इस्तफा पहुंचाए और इन सब की मफरत कमाए और जन्नत अल-फिरदौस में आला मकाम कर दिया इसके अलावा ये तवील लिस्ट है बाज़ बीमार हैं बाद फाइल की तकलीफ है बाद एक्सीडेंट हुआ है अस्पताल में दाखिल है बाद एक जवान बच्ची जो है वो बिस्तर पर पड़ी है 8 महीने से और इसी तरह दीगर हजरात को तकलीफ है किसी को कैंसर है किसी को कुछ दूसरा आर्जा है एक साहब नाजायज जेल में पड़े हुए हैं 14 माह से ये इस मुल्क में ये जुल्म सतम का बाजार गर्म है तो इन सब ये दुआ करते हैं और मोहम्मद वर्कर मोहम्मद असल सईदी की वालदा बीमार है बहुत और फरहान सईदी की वालदा वालिद साहब बीमार हैं आमिर वर्कर के वालिद बीमार हैं अल्लाह तआला इन तीनों को सेहत तंदुरुस्ती का अपना है शिफाए कामला अल्लाह का अपना है शिफाए कामला अल्लाह का अपना है शिफाए कामला अल्लाह का अपना है और सब बीमारों को सेहत तंदुरुस्ती का जो अस्पतालों में बीमार हैं अल्लाह तआला उन्हें सेहत तंदुरुस्ती का जो घरों में बीमार हैं तो उन्हें सेहत तंदुरुस्ती का जो सफर की हालत में बीमार है उन्हें सेहत तंदुरुस्ती का और जो हजर में बीमार है उन्हें सेहत तंदुरुस्ती का अल्लाह सब पर अपने तरफ मांगे कर्जदारों को कर्जे से निजाता हूँ कर्जदारों को कर्जे से निजाता हूँ कर्जदारों को कर्जे से निजाता हूँ बेरोजगारों को गैर से दबा पैदा हूँ बहुत जल्द अल्लाह अपने कर्म से बदल के दरवाजे खोल दे जो गर्दिश है सख्ती है बंदिश है उसे छुटकारा पा सकता हूँ अल्लाह तला अपनी फकम से बे औलादों को औलाद की नहीं पाता औलाद वालों की औलाद को नेक सौले बनाए बुजुर्गान दीन के नक्श कदम पर चलाए और वाले के ताबे फरमान बनाए औलाद नरीना के साथ को औलाद नरीने की नहीं पाता परदम से अलीमन का हमारे वलत सौले का हमारे जवान बच्ची घर में बैठी हैं अलग उनके वाले को उनके फर्ज से जल्द संतोष कर बच्चियां और बच्चे जो भी शरीफ लोग हैं बड़े परेशान हैं
अल्लाह ताला अपने फजल करते जेल सराय से दोस्त करा दे, जेल शादियां खाना आबादी करा दे, जल्द इनके नसीब खोल दे और बहुत अच्छे लोगों से शरीफ लोगों से कदरदान लोगों से बात करवा दे। अल्लाह ताला अपने कर्म और फजल फरमा दे, अल्लाह ताला हमारे गुनाहों को माफ फरमा दे, हमारी लग्जिशों से दगदर फरमा दे, हमारी खताओं को माफ फरमा दे। अल्लाह ताला अपनी फजल करम से हमारे हालात दुरुस्त कर दे, हमारे हालात दुरुस्त कर दे, हमारे हालात दुरुस्त कर दे। अल्लाह अपने फजल करम से अपनी और अपने हबीब की सच्ची मोहब्बत आ, अपनी और अपने हबीब की सच्ची मोहब्बत आ, या अल्लाह हमारी जिंदगी इस्लाम पर हो, या अल्लाह हमारा खात्मा ईमान, या अल्लाह हमारा खात्मा ईमान। ऐ रब्बे करीम, ऐ रब्बे रहीम, मुझे आज इस याकार जलील हकीर इन दुआओं को महज अपने फजल करम से, महज अपने फजल करम से अपने हबीब करीम अलैहि सलातो व तस्लीम के सदके में शरफ कबूलियत अता फरमा, शरफ कबूलियत अता फरमा, शरफ कबूलियत अता फरमा। दिल की गहराई की दुआ करें, अगर कोरोना वायरस न जाता हो, इसका फिर सुन रहे हैं कि दौर हो रहा है, अल्लाह ताला हमारे हाल पर रहम फरमा दे। इस वबा से, इस वबा से हम सबको न जाता हूँ, जो इससे मुबतला हो गए अल्लाह सेहत और जिंदगी का हमारे, और जो महफूज हैं अल्लाह उनको महफूज रखे, अल्लाह तो उनको महफूज रखे, और इस मुल्क से, इस मुल्क को, इस वबा को दफा फरमा दे, इस वबा को दफा फरमा दे। रब्बे करीम अपने बंदों के हाल पर रहम फरमा दे, अपने कर्म फरमा दे, अपनी और अपने हकीम की सच्ची मोहब्बत आ रही है। या अल्लाह हमारी जिंदगी इस्लाम पर हो, या अल्लाह हमारा खात्मा ईमान, या अल्लाह हमारा खात्मा ईमान। ऐ रब्बे करीम, ऐ रब्बे रहीम, मुझ आजिज से हकार जलील हकीर की इन दुआओं को महज अपने फजल करम से, महज अपने फजल करम से अपने हबीब करीम अलैहि सलातो व तस्लीम के सदके में शरफ कबूलियत अता फरमा, शरफ कबूलियत अता फरमा, शरफ कबूलियत। आमीन आमीन आमीन। सल्लल्लाहु तआला अला खैरिल खल्क़ी व नूरिल शहीद सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिही व सहाबिही।